ना पालो इसे, ये नफरत बुरी है ना पालो इसे, दिलों में खलिश है निकालो इसे, ना इसका ना उसका, ना तेरा ना मेरा, ये वतन है हम सबका, बचा लो इसे। गुड मॉर्निंग एवरीवन, आई स्वाति वेलकम यू ऑल फॉर दिस ऑस्पिशियस ओकेशन। हाउ ब्लिसफुल दिस डे इज, वेयर वी हैव गैदर्ड टू सेलिब्रेट आवर रिपब्लिक डे। एज वी ऑल नो, after uncountable sacrifices of our freedom fighters, we got independence on 15th August 1947. And because of it only, we can gather and speak freely today. As it declared itself a sovereign, democratic and republic state with the adoption of the constitution on January 26, 1950. We owe a great thank to all of them. I salute to all those freedom fighters and the people who wrote our constitution, which is one of the biggest constitution in the world. Happy Republic Day to one and all present here. To begin the program, I would request our Honorable Principal Ma'am Ms. Rajini Kalra to honor the sacrifices of the heroes who made this day a special day for all Indians. Big round of applause for Ma'am. Dear children, teachers, members of the staff and parents, at the very outset, I wish each one of you a happy Republic Day. When our nation celebrates 72nd Republic Day today, let us pledge to take part in nation building and in our own unique ways. How can we do it? By doing what we are doing well, by striving for excellence in our studies as students, by taking every challenge as an opportunity for betterment, and by dreaming the impossible dream. For you, dear students, you have enough talents, discipline and determination to achieve goals you set for yourselves. With courage, strength and tenacity, you can strive to reach the stars, for the sky is the limit. With great joy, I wish to share with you all that the school has yet again been acclaimed as India's top CBSE school for the holistic development by the prestigious Education Today. And this achievement belongs to its learners. We at DCM Residency School hope that each one of you grow up as an integrated personalities and become true global citizens. Let's spread the message which the tricolor gives. Let's spread peace, humanity and prosperity among people, and the self-reliance truly symbolized by the Ashoka Chakra. Happy Republic Day once again to everyone. Best wishes to all. Jai Hind. Thank you so much, ma'am, for sharing your precious thoughts with us, and I'm sure that they enjoyed listening to your words. Now, I would like to invite Sonakshi, the student of class 3, to enhance our knowledge about 26th January. कांटों के बीच फूल खिलाए, इस धरती को स्वर्ग बनाए, आओ सबको गले लगाए, मिलजुल कर हम गणतंत्र दिवस मनाए। आप सबको मेरी तरफ से गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारत में हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। यह हमारा राष्ट्रीय त्योहार है। इस दिन को सभी भारतीय बड़े जोश से मनाते हैं। 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था। भारत का संविधान लागू होने में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अहम भूमिका निभाई। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इस दिन राजपथ नई दिल्ली में भव्य परेड का आयोजन किया जाता है और सुंदर सुंदर झांकियां निकाली जाती हैं, जहां भारतीय थल सेना, वायु सेना और नौ सेना राष्ट्रीय पद को सलामी देते हैं। यह पर्व हमारी देश की एकता और गौरव को बनाए रखने की प्रेरणा देता है। अंत में मैं बस यही कहना चाहूंगी कि देश हमारी शान है, देश हमारा मान है, हम उस देश के वासी हैं जिसका नाम हिंदुस्तान है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। थैंक यू सो मच सोनाक्षी।
Sakshi, that was indeed a very useful information. Next, I would like to invite our faculty member, Mr. Goldie, along with his melodious team of young DCMites. So let's enjoy the rhythm and instill the feel of patriotism with their patriotic song. खुशनसीब होता है वो खून जो देश के काम आता है। ऐसे ही वीरों को सलाम करने हमारे बीच अपनी कविता लेकर आ रही है तनिषा, कक्षा सातवीं की छात्रा, और उनकी कविता का शीर्षक है वीरों को नमन। आओ इस 26 जनवरी को करें उन वीरों के नाम, आओ इस 26 जनवरी को करें उन वीरों के नाम जिन्होंने देश के लिए बलिदान किए अपने प्राण। मेरा शत शत नमन है उन वीरों को, मेरा शत शत नमन है उन वीरों को
जिन्होंने खेली है रक्त से होली, जिन्होंने खेली है रक्त से होली, खाई है देश के लिए सीने पर अपने गोली, दाग गुलामी का धोया है जिन्होंने बहाकर अपना रक्त, दाग गुलामी का धोया है जिन्होंने बहाकर अपना रक्त, तभी आजादी की सांस को हम महसूस करते हैं हर वक्त, उन्होंने ही दिलाया हमें आजादी का ये विश्वास, उन्होंने ही दिलाया हमें आजादी का ये विश्वास, समर्पित की देश को अपने जीवन की हर श्वास, देश का झंडा झुकता है उन सबके सम्मान में, देश का झंडा झुकता है उन सभी के सम्मान में जिनकी वजह से गूंजता है देश का नाम विश्व के आसमान में। मंगल पांडे सरीखे क्रांति के दूत को नमन, झांसी की रानी के मर्दानी स्वरूप को वंदन, भगत सिंह सुखदेव ने संभाला जब अपना जोश, भगत सिंह सुखदेव ने जब संभाला अपना होश, देश के हर क्रांतिकारी के मन में जगाया आजादी का जोश, आजादी के दीवानों का चल पड़ा ये टोला, आजादी के दीवानों का चल पड़ा ये टोला, केसरिया रंग में रंग गया था जिनका वसंती चोला। स्वतंत्रता के स्वाभिमानी वीरों को प्रणाम, स्वतंत्रता के इन स्वाभिमानी वीरों को प्रणाम, 26 जनवरी को फिर करे उन वीरों के नाम, 26 जनवरी को फिर करे उन वीरों के नाम। धन्यवाद और आप सभी को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you, Tanisha, for saluting our brave soldiers who made this day special for us. India, the great land of diversity. India, the symbol of unity. India, the cold water of serenity. India, wherein every heart resides love and sincerity. To describe the glory of our mother India, here comes Gunreach Kaur from class 3. Mera naam Gunreach Kaur hai. मैं रेजिडेंसी स्कूल की छात्र हूँ। आज मैं आप सभी लोगों को गणतंत्र दिवस के मौके पर एक देशभक्ति से भरी हुई कविता सुनाने जा रही हूँ। मेरा भारत मेरी जान, मेरा भारत मेरी जान, तिरंगा जिसकी पहचान है उसको मेरा सलाम है। भारत इसका नाम है, देश है बलिदानों का, देश है वीर जवानों का। इस देश की रक्षा हम करेंगे, किसी भी दुश्मन से नहीं डरेंगे। मेरा भारत मेरी जान, मेरा भारत मेरी जान, तिरंगा जिसकी पहचान है उसको मेरा सलाम है। भारत इसका नाम है, देश है बलिदानों का, देश है वीर जवानों का। इस देश की रक्षा हम करेंगे, किसी भी दुश्मन से नहीं डरेंगे। मेरा भारत मेरी शान, मेरा भारत मेरी जान, जय हिंद। थैंक यू गुनरीज फॉर दैट इंस्पिरेशनल पोम। रानी लक्ष्मी बाई, महान वीरांगना, एक अद्भुत शौर्य और पराक्रम का ऐसा अनुपम उदाहरण जिनका बलिदान देश कभी नहीं भूल सकता। उन्हीं की वीरता और पराक्रम का जज्बा दर्शाने हमारे बीच आ रही है एश्मी, कक्षा 3 की छात्रा। हर हर महादेव, मुझे सौगंध है इस मिट्टी की, मैं अपनी झांसी किसी को नहीं दूंगी। भाग भाग रे भाग फिरंगी, झांसी की रानी आए। हर हर महादेव, जय हिंद जय भारत। थैंक यू एश्मी फॉर एक्सप्रेसिंग ब्रेवरी एंड वेलर ऑफ रानी लक्ष्मी बाई। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल अपॉन ओजस्वी फ्रॉम क्लास 9 टू ब्रीफ अस मोर प्रिसाइजली अबाउट 26 जनवरी। इंडिया इज अ क्रेडल ऑफ ह्यूमन रेस, द बर्थ प्लेस ऑफ ह्यूमन स्पीच, द मदर ऑफ हिस्ट्री, द ग्रैंड मदर ऑफ लेजेंड्स एंड द ग्रेट ग्रैंड मदर ऑफ ट्रेडिशन। ग्रीटिंग्स एवरीवन। As you all know that we are celebrating 72 years of Republic India. Republic Day is celebrated every year in India on January 26 since 1950 to honor the date on which our constitution came into effect. This day is a day filled with patriotism, great affection and love towards our country. A true patriot is one who loves and serves his country as a loyal citizen. It's high time that we should remember our freedom fighters, show our patriotism and walk on their footsteps. So let's remember our golden and royal heritage and be proud that we are the part of India. Jai Hind!
Thank you, Jaswi, to intensify our knowledge. And in the end, I would like to thank everyone for their presence on this significant occasion. Ladies and gentlemen, on this day, think of your past and try to build a better for all of us. It must be the prime duty of everyone. I am proud to be an Indian. Jai Hind, Jai Bharat.